लेकिन किसी ने शरारत की हुई थी हमारे केतु के ऊपर, उन्होंने पानी छोड़ा हुआ, तो किसी का नुकसान करना ये बहुत ही बुरी बात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और इस दुआ उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। जो लोग बीमार, अल्लाह ताला उनको सेहत कामिल अता फरमाए, आमीन। इस दुआ के साथ आज का व्लॉग करते हैं शुरू। रोज बाबू बहुत ही ज़्यादा धूमधाम के साथ निकल रहा है। तकरीबन 2-3 दिन से यहाँ पर बारिश हो रही थी। आज अल्हम्दुलिल्लाह गंदम की कटाई कम्प्लीट हो गई है और आज है हमारा थ्रेशर। फर्स्ट ऑफ ऑल बाइक हमने यहाँ खड़ी कर दी और मजदूर भाइयों के लिए अल्हम्दुलिल्लाह पानी का इंतज़ाम मैंने कर लिया है। वो यहाँ पर है, अल्हम्दुलिल्लाह गिलास यहाँ पर है। अभी वहाँ पर चलते हैं, वहाँ पर क्या एक्टिविटीज़ है वो आपके साथ शेयर करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी भाई लोग यहाँ पर पी रहे हैं शरबत। देगा रे शरबत उसका मैं बाद में पी लूँगा। मामा तवा चवा। अल्हम्दुलिल्लाह काम बहुत ही ज़्यादा ज़ोर शोर से जारी है। मेरे आने से पहले थ्रेशर शुरू हो गया था। ये थ्रेशर तकरीबन 2 दिन पहले शुरू होना था, लेकिन किसी ने शरारत की हुई थी हमारे केतु के ऊपर, उन्होंने पानी छोड़ा हुआ था, तो इसलिए हमारा गंदम गीला हो चुका था। तकरीबन 2 दिन धूप लगवाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह तीसरे दिन हमने थ्रेशर शुरू किया। तो ये बिल्कुल भी ठीक बात नहीं है। हो सकता है वो लोग मुझे सुन भी रहे हो, किसी का नुकसान करना ये बहुत ही बुरी बात है। अगर आपके दिल को तसल्ली मिलती है किसी का नुकसान करके, तो ये तो ठीक बात नहीं है ना। तो खैर जी, अल्लाह ताला ने रहम कर दिया, अल्हम्दुलिल्लाह धूप लग गया है और थ्रेशर दोबारा से शुरू हो गया है। ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, सारा का सारा पानी छोड़ा हुआ था हमारे खेतों की और सारा गीला हो चुका था। गंदम जितनी भी थी वो गीली हो चुकी थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बचत हो गई है। अभी बिल्कुल फिट फाट है। ये सारी खेत के ऊपर पानी लगा हुआ था। अल्लाह अकबर। और सामने वाले खेत में भी पानी लगाया हुआ था। जमींदार भाई ने मुझे बताया साथ वाले खेत में भी पानी लगा हुआ था और इसमें भी पानी लगा हुआ था, खुश गंदम के ऊपर। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 दिन के बाद अभी दोबारा से काम स्टार्ट हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चों को भी पिला दो, इस बच्चे को भी पिला दो, उसको भी पिला दो, बाकी जो रह गए हैं उसको भी पिला दो अल्हम्दुलिल्लाह। वो बच्चे आ रहे हैं उसको भी पिला दो। शाबाश, सारा काम कर रहे हैं माशाल्लाह जी। शाबाश शाबाश, बच्चों को पिला दो। क्या बोल का अल्हम्दुलिल्लाह पानी पीने के बाद अभी काफ़ी गर्मी भी हो रही है। तकरीबन 15-20 मिनट मैंने भी यहाँ पर काम किया और काम अभी बहुत ही ज़्यादा ज़ोर शोर से जारी है। यहाँ पर एक शादी है, वो भी अटेंड करते हैं क्योंकि वो भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। वालेकुम, ज़रा सा रोका मसा दो बेचारा प्रेखे दो बेचारा प्रेखे लग सरके वाला पाते का ना बहुत बड़ा की गया। अल्हम्दुलिल्लाह जी, काम बहुत ही ज़बरदस्त और ज़ोर शोर से जारी है। गंदम रह चुके हैं, इंशाल्लाह ये जल्द ख़त्म हो जाए। वो ये गंदम अभी ले आ रहे हैं, ये वाले गंदम रह चुके हैं। ये देखिए आप, ये इंशाल्लाह अभी आएगा और फिर इंशाल्लाह यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी, ये वाले जितने भी गंदम थे तैयार ये हो चुके हैं बिल्कुल ज़बरदस्त और अच्छी तरीके से संभाल। और अभी वहाँ पर ट्रैक्टर फंसा हुआ है, तो इंशाल्लाह वो ट्रैक्टर यहाँ पर आके फिर इंशाल्लाह उस गंदम की बारी होगी। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ये हमारी गंदम इस साइड पर भी, इस साइड पर, और यह तमाम का तमाम भूसा अल्हम्दुलिल्लाह। भूसा भी काफ़ी ज़बरदस्त और बहुत सारा हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला का हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए। जितना भी गंदम हमारा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का लाख लाख एहसान है और लाख लाख शुक्र है। जितना भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया जाए कम है। जितना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करोगे इतना अल्लाह ताला आपको ज़्यादा देगा। बहुत सारी गंदम हो चुकी है, ये हमारे लिए काफ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें गरीबों का हिस्सा भी हो, इसमें बच्चों का हिस्सा भी होगा, इसमें मजदूरकार भाइयों का हिस्सा भी होगा, इसमें ज़मींदार भाइयों का हिस्सा भी होगा, इसमें हमारा हिस्सा भी होगा, इसमें चरिंद पारिंद और जितनी भी चिविंटियाँ
इस ज़मीन के ऊपर चल रही प्रेस तमाम का हिस्सा इसमें इंशाअल्लाह ताला होगा। यहाँ पर हो रहा है चाय का वक्फा, तो इंशाअल्लाह भी भाई लोग चाय पी रहे हैं। तकड़ा है चाय तो शाबाश, इंशाअल्लाह दोबारा से फिर वहाँ पर काम स्टार्ट होगा। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का लाख लाख एहसान है, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हमारे जितनी भी गंदम थी अल्हम्दुलिल्लाह सारे के सारे सही तरीके से संभाल हो चुके हैं, थ्रेशर हो चुके हैं। अभी यहाँ पर सारे बच्चे आए हुए हैं, बच्चों ने ज़्यादा काम भी कर दिया है हमारे साथ अल्हम्दुलिल्लाह। ज़मींदार भाइयों ने भी काफ़ी काम कर दिया है, मैंने भी काम कर दिया है, जितनी भी यहाँ पर है सारा का सारा टीम वर्क था अल्हम्दुलिल्लाह। अभी बच्चों को इंशाअल्लाह गंदम देते हैं ताकि ये खुश हो जाए, क्योंकि बच्चे इसी से ही खुश होते हैं। काम करते हैं लेकिन आपको गंदम इसको देना पड़ता है, फिर ये बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। चलो जी अभी इसको गंदम देते हैं, दावगर हदावगर शाबाश, अरे शाबाश देते हैं। अभी ये दे रहे जूलिया भर के ले जा रहे हैं जी माशाल्लाह जी सारे बच्चे। ये छोटा बच्चा है सारा, और भी इसको जाते हैं अलग आवाज़ के पाकिस्तान जिंदाबाद टूलू आए शाबाश टूल गनम टूल लवर के। हाँ माशाल्लाह जी सारे बच्चे भी यहाँ पर मौजूद है और बड़ी भी है, तो जितने भी यहाँ पर गरीब भाई लोग मौजूद है सारों को इंशाल्लाह गंदम देंगे। ये बच्चा भी ले जा रहा है, देखिए उसको भी दे दिए, उसको भी दे दिए, अभी और भी दे रहे हैं माशाल्लाह। जूली ले जी अल्हम्दुलिल्लाह अभी गंदम तकसीम हो रहे हैं। कुछ बोरियाँ जो है ना ज़मींदार भाई ले जाएंगे और कुछ बोरियाँ जो है ना मैं अपने घर ले जाऊँगा। तो अभी ट्रैक्टर के ऊपर इसको लाद रहे हैं, 10-15 मिनट में ये लाद जाएंगे, फिर इंशाल्लाह घर की तरफ रवाना हो जाएंगे। और अभी टाइम हो चुका है तकरीबन 12 बजे। अल्हम्दुलिल्लाह जितनी भी गंदम थे वो ट्रैक्टर के ऊपर लाद दिया गया है। और अभी जितनी भी यहाँ पर ये जल वगैरह हैं तो अभी इसको संभालते हैं और फिर इंशाल्लाह अपने घर की तरफ ये तैयार गल्ला ले जाते हैं। बारिशों का सीज़न चल रहा है तो हो सकता है बारिश भी हो जाए, क्योंकि मौसम का कुछ पता नहीं चलता। 1 घंटे बाद मौसम ठीक हो जाता है तो 2 घंटे बाद मौसम फिर से ख़राब हो जाता है। बच्चों को भी दे दिया गया, बूढ़ों को भी दे दिया गया, जितने भी मजदूर भाई ज़मींदार अल्हम्दुलिल्लाह सब के सब गंदम तकसीम हो गए। हमारा जितना हिस्सा था इंशाल्लाह वो अभी हम घर ले जाएंगे। और घर में जब जितनी भी यतीम मिस्कीन और मोहल्ले में जितनी भी नादार गरीब लोग होंगे इंशाल्लाह वो घर में ही तकसीम होंगे। ويتبع معنا يو قال لك دي ال سباوي استاذ اللي رشتا مالك ابو لك دي ال سباوني واو ما تعرفوا يكسمني شو مانو يا كان سوق لا شو صار كنا لا بالله ولا روتي كم زي صار لا لا وشارك بالضبط بمضى موزونه الله ده وشارك بس بمضى موزونه اذا تمنشف ट्रैक्टर के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह गंदम लाद दी गई और ट्रैक्टर आगे जा रहा है और मैं उसकी पीछे बाइक पर ही जा रहा हूँ। देखिए आप कमाल। अभी इंशाल्लाह 10-15 मिनट में घर पहुँच जाएंगे, फिर इसको इंशाल्लाह घर पर ही रखेंगे। तो चलिए जी जल्दी जल्दी चलते हैं, धूप काफ़ी खुल कर लगी और काफ़ी गर्मी। अल्हम्दुलिल्लाह जी गंदम बखैरियत घर पहुँच गए माशाल्लाह जी माशाल्लाह। और अभी इंशाल्लाह भी इसको उतारते हैं। और क्या शरबत कहीं करना हो शरबत वो की होता है उसको शरबत सही था। अभी इंशाल्लाह इसको उतारते हैं जी माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी ये अपनी कैद की गंदम और यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हमने रख दी है। अल्हम्दुलिल्लाह जी गंदम सही तरीके से घर पहुँच गए। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है और लाख लाख एहसान है। और मौसम भी बिल्कुल बारिश वाला बन गया है, काली जटाई आ चुके हैं आसमान के ऊपर। अल्हम्दुलिल्लाह जितना भी गंदम था कैद के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह सारा बखैरियत घर पहुँच चुका है। तो खैर जी ये थी हमारी आज की रूटीन। आप लोगों को कैसे लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएगा। यहाँ पर अपना व्लॉग भी वाइंड अप करेंगे। इसी के साथ अपने भाई हफीज़ुल्लाह को दीजिए इजाज़त, बहुत सारे दुआओं के साथ कि आप जहाँ भी रहे खुश रहे आबाद रहे। हमें अपने दुआ में ज़रूर याद रखें, लाइक कमेंट्स और शेयर ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।